हेलो सर, स्टूडेंट्स वेलकम टू द सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग एंड प्रोजेक्ट मैनेजमेंट लेक्चर्स। नाउ वी ऑलरेडी हैव कवर्ड ऑल द सिक्स यूनिट्स इन लास्ट लेक्चर्स। ओके, सो फॉर दिस लेक्चर ऑनवर्ड, फॉर द नेक्स्ट थ्री लेक्चर्स वी आर गोइंग टू नेक्स्ट थ्री और टू लेक्चर्स। यस रौनक, व्हाट यू वांट टू से? या सर, TA 3 इज रिमेनिंग। TA 3 आई विल पुट दैट एज अ क्विज ऑन गूगल क्लासरूम टुमारो और डे आफ्टर टुमारो। ओके, आई डोंट बॉदर अबाउट इट, और यू कैन जस्ट सिंपली आई विल गिव सम असाइनमेंट लाइक समथिंग लाइक दैट। TA 3 नॉट द प्रॉब्लम एक्चुअली। व्हाट्स आवर प्रॉब्लम इज हियर is regarding this syllabus, because these three sessions that we are going, two or three sessions that we are going to conduct on today, tomorrow, I think there is a CAE 4 maybe in a plan, and if the CAE 4 is in plan, it will happen before start of the split 3. Yes, so in that case we require to go for the CAE 4. If someone of you got failure in all the CAs in that case, and I'm really happy that for CAE 3 you people have done a really good study and have written answers in the expected way. So I actually failed to give anybody whatever paper I checked till now. Almost everybody got either 18, 19 or 20 marks. Only two students are there who got 17 and 15 marks. The one 15 marks because he actually not written answer for one question. And so only for three questions, everything written so correctly, that is out of 20, 15 marks. So that is the way when you study correctly and when you write it in a good way, okay, you get maximum marks in that. And about a TA3 is not the problem. We are going to cover that. Okay, so maybe on the last lecture itself, we will set a questionnaire, and we will go with TA3 in that. Okay, or using our Google Forms, just online. So you will not get any answer thing. So here I am going to start the sharing of the desktop, but before that I will like to, because this is not actual theory section thing, so we can go with asking, you can go with asking questions and other things regarding this syllabus and anything that you think, else otherwise we will go on covering what you can say, the revising of the entire syllabus. So today we are going to see this things. So first about the syllabus, that what we covered and what exactly you require to study more to get maximum out of this syllabus. So if you see here, what you can say in a unit number 1, introduction to software engineering. This is what we are having, introduction to software engineering. If you go with this introduction to software engineering thing, we have seen what is software engineering, what is the generic model, generic process model of software engineering. That is, we go with the communication, planning, designing, and likewise, or we can go with the analysis and something. So we have seen that generic model. Then there are some supplementary systems are there, what we call as the umbrella activities, that we have also seen in the software engineering and project management. Umbrella activities, though, seems to be not important at first, okay, are the real you can say things. So first what we covered is the introduction. Once the introduction is covered, we have also covered the myths. Now, myths are generally the misconceptions which comes out of the overconfidence or out of the poor knowledge. Okay, so if you are having a true knowledge of any system, you generally won't have any myths regarding it.
So myths are something that we require, we have covered. So there are management myth. Why management myth? Because the software is a product, and because it is a product, software production is an industry process, and so there is a management which are required to hire the software developers. Then, because there are software developers, we have the software developers myth. Okay, and a product is always bought by the customers and used by the users, so there is customer myth. So these are the three basic myths in software engineering and process management, and we have gone through those. Actually, what are the myths listed by Roger Pressman in his book Software Engineering and Practitioner Approach? We have covered only those, but there are many other myths if you go in very detail of the production engineering, actually not software, production engineering. Then you will find there are too many myths regarding processes and other things. They are the misconceptions. But the only salient or the main features we discuss here. So if you have any problem with these myths or something, you can raise the questions in your question answer box. Then we also discuss the myths, say what you can say, the approaches. So we say that software engineering a layered technology. When we say layered technology, we are considering that is in a software engineering you require to study about the hardware first, because some software required to be hardware centric, and then on that, so operating system and other softwares, they are layered technology. You are having different layers of the software operations which are on top of each other. For example, if you go with this layer architecture, what we generally have, the hardware at the core, okay, and once this hardware is at the core, we go with something that is above this hardware. You are in the layer of basic input output system, what we call as a BIOS. Above this BIOS, you are having the memory management unit of operating system. Above this memory management unit, you are having the process management unit of the system. Above this, you are having the information management unit of the system. So these three layers after BIOS, okay, this is the BIOS layer, and these are the process management, memory management, process management, and information management. Above this information management system, you are having the another layer which is called as application layer. And above this application layer, you are having the all the applications which are actually running on the operating system. So if you go with this, this is called as a layered architecture of the software. And so software engineering is also a layered architecture, because this have the uppermost layer is the analysis, or what you can say, the communication. Then you are in the design, what we call say ADCT, analyze, design, code, test, and deploy, document, and debug. Three D's are there. And after these three D's, what you can say, this is document, debug, and deploy. You are having maintain. So what we call this as all dream comes true, dear dear darling Mary or Madhav or Mira, whatever you want to say, like this. So these are what you can say the layered of the technology. Then we also have seen the different software process frameworks. Okay, so when we are seeing these different software process frameworks, we actually completed what you can say the all these thing are covered those things. So process frameworks are there, then different process models we discuss, then the traditional model which is having the historical reference or basis, that is waterfall model. And after that, incremental process models are there, in which you have seen this rapid application development and other thing. Then evolutionary process model, where we have the Bohm spiral model. Then specialized process models, formal methods like XP or what you call say extreme programming, that we have seen. And then the rational unified process model, and agile system, where you have seen the industrial XP and other things. So this is how we covered up the entire unit number one. The thing is that software engineering is the continuous process, so it is really not the classroom subject. What we learn in any classroom is in a software engineering is only the basic principles and paradigms of the subject.
but the actual taste of the subjects only comes through the what can I say, living those principles and paradigms. So when you actually work out on a project the same principles and paradigms, then you can say that you actually gone through all the software engineering process management. There you will come to know what I means by the agile, what means by the unified process, what are the layers in the software, what is the importance of documentation, and likewise. So this is what the thing. So many time what happens, many students and even many mentors take this subject as a theoretical subject and won't give much importance to the subject. But you know that when we are doing any job, okay, that job we are doing for the money. Obviously, why I am doing this job? That I am doing this job, okay, I like the job, but why I am actually doing this job? Because this job provides for my living. Yes. Why you are going to join any industry after completion of your degree? Because they are provide going to, that job is going to provide for your living. And because when we say providing for the living means there is something what we call as a money. Okay, so everywhere this money or what we call as the economy is involved, and software engineering process management is too near to economy that it is the practical subject which is how certain principles and paradigms need to be taught using some what you can say philosophical touch, so that you can go with handling the technology and human beings at the same time. Technology won't have the emotion. Means if you have a machine and if you kick that machine 100 times, आप करके देखिए ना, आपके घर में कोई मशीन होगी, से सपोज यू आर हैविंग योर मशीन, मीन्स एनी थिंग कैन बी मशीन, ओके, विच इज यूजफुल फॉर अस इफ यू गो विद द डेफिनेशन ऑफ थ्री इडियट्स, दैट इज व्हाट कैन से, इफ यू किक दैट फॉर 100 टाइम्स इट नॉट गोइंग टू व्हाट कैन से रेज एनी क्वेश्चन. इफ यू आर हैविंग अ ह्यूमन फ्रेंड, ओके, नॉट अ ह्यूमन फ्रेंड, अ लिविंग फ्रेंड, आपके घर में अगर कोई कुत्ता है, आप उसको एक बार लात मारिए वो कुछ नहीं करेगा, दो उस बार मारिए कुछ नहीं करेगा, तीसरी बार कुछ नहीं करेगा, चौथी बार आई कांट से दैट ही इज नॉट गोइंग टू डू समथिंग, एटलीस्ट ही विल बार्क ऑन यू, मैंने आपके ऊपर भौंकेगा तो कम से कम, और आप अगर उसको 100 बार मारेंगे तो शायद आपको काट भी ले. सो दिस इज अ थिंग दैट व्हेन यू आर डीलिंग विथ अ लिविंग बींग यू रिक्वायर टू हैंडल इमोशंस एंड मेनी अदर थिंग्स. सो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट is actually dealing with the that person thing, and that we are actually learn in the agile process models, where we say that is we require to work in a team. Matlab jaise kabhi kabhi aisa hota hai, that is while teaching we go awari, while learning you go awari, and when we go awari means when we commit some mistake unintentionally, we require to ignore that. If someone repeat the mistake, then we require to warn that person, and if someone goes on doing, you require to give the punishment or some corrective measures, and that we have to learn in the process model. Now when I'm telling this, it's very easy to hear, it's really easy to take, hai na, ab aap main agar aapko kuch bata raha hu to ye bahut easy hai mere liye, but when it comes to follow, it's a really really difficult. Okay, for example, if let's say suppose I want to follow some principles, only 32 attendees are here right now, and what why I am taking these 2-3 lectures extra revision lectures, just to what you can say average your poor attendance in the following lectures. So what I was asking you to remain present maximally for the lectures. So it is very easy to tell something, but it's really easy to lie something. मतलब मैं आपको बोल सकता हूँ भाई जिंदगी में हमेशा सच बोलना चाहिए और सच बोलो, ओके, इफ आई एम नॉट फॉलोइंग दैट, इफ आई एम टेलिंग दिस बट हैव नो इम्पैक्ट ऑन यू, ओके, दिस इट इज समथिंग फिलोसॉफिकल थिंग इन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग. अ मैनेजर नीड टू से समथिंग इफ ही फॉलो दैट पर्टिकुलर थिंग. मतलब मैं आपको तभी बोल सकता हूँ कि डोंट डू द चीटिंग इफ आई हैवंट डन द चीटिंग इन माय लाइफ, एंड फॉर्चुनेटली टिल डेट आई हैवंट डन
cheating in my life, at least in education system. When we say solving a पेपर एंड लाइक वाइज आई हैव डन द चीटिंग, मतलब अगर मेरे पास किताब भी ऐसी खुली करके रख दी तो मैंने कभी उसमें से देख के आंसर्स नहीं लिखे. ओके, आई हैव रीड दैट एंड आई हैव इवन कॉपी कैटेड द बुक्स लैंग्वेज. आई ऑलवेज ट्राइड टू यूज माई ओन लैंग्वेज. देर इज एन एडवांटेज इन यूजिंग योर ओन लैंग्वेज व्हेन यू राइट डाउन समथिंग ऑन द सॉफ्टवेयर. द फर्स्ट थिंग दैट योर ब्रेन ऑटोमेटिकली स्टार्ट वर्किंग. ओके, बिकॉज टू एक्सप्रेस समथिंग इन योर ओन लैंग्वेज रिक्वायर वॉट यू कैन से टू थिंक, टू स्ट्रक्चर एंड टू डू समथिंग. सो यू एक्चुअली फॉलो द इंटायर प्रोसेस ऑफ इंजीनियरिंग, एनालाइज, डिजाइन, कोड एंड लाइक वाइज. सो यू फर्स्ट एनालाइज द थिंग्स, देन यू डिजाइन द सेंटेंस इन योर ब्रेन, एंड देन अ सेंटेंस इज नथिंग बट अ सॉफ्टवेयर. ओके, इफ इट इज रिटन इन सी लैंग्वेज इट इज अ सॉफ्टवेयर, इट इज रिटन इन पाइथॉन इट इज अ सॉफ्टवेयर, इफ रिटन इन ह्यूमन लैंग्वेज इट इज अ सॉफ्टवेयर. सो अ थिंकिंग प्रोसेस रिक्वायर टू बी वॉट यू कैन से एनहांस, एंड दैट वॉट वी लर्न इन एजाइल प्रोसेस मॉडल्स. इन एजाइल प्रोसेस मॉडल वन थिंग वी लर्न अबाउट इज वेरी इंपॉर्टेंट इन अवर लाइफ, एवरीबडीज लाइफ, वेदर इट्स यूअर लाइफ और माई लाइफ. ओके, इट्स नॉट द एक्सेप्शन, एंड दैट इज कॉल्ड एज करेज. एंड वॉट एजाइल प्रोसेस आर द सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग प्रिंसिपल सेज दैट करेज इज एक्चुअली द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ पर्सन टू स्टिक विथ द राइट थिंग एंड राइट प्रिंसिपल. ओके, करेज का मतलब उन्होंने क्या बोला है कि आपको पता है कि रोज सुबह उठकर अगर आप आधा घंटा एक्सरसाइज करते हो देन इट विल गोइंग टू कीप यू हेल्दी. दिस इज नोन टू यू, दिस इज नोन टू मी. तो मैंने एक टाइम टेबल बना लिया खुद का और लिख दिया सुबह 5 बजे उठूंगा और दो आधा घंटा 5:30 बजे तक योगा करूंगा. आई हैव स्टिक दैट टाइम टेबल बिफोर माई वॉल, ऑन द वॉल. और मैं वो वॉल रोज सुबह उठता हूँ 7-8 बजे, वो टाइम टेबल देखता हूँ, अरे आज तो मैं लेट उठ गया, जाने तो छोड़ दो, लाइक दैट. एंड देन आफ्टर अ वीक वो टाइम टेबल वहाँ से चला जाता है. दैट इज वॉट वी कॉल एज अ कावर्डलीनेस इन अजाइल प्रोसेस. अजाइल प्रोसेस क्या बोलते हैं, वंस यू प्लान एटलीस्ट यू हैव टू स्टिक टू दैट प्लान. ओके, फॉर सर्टन टाइम. हाँ, आपने रोज सुबह उठना शुरू कर दिया और आप एक्सरसाइज कर रहे हो, सब कर रहे हो, उसके बाद भी आपकी हेल्थ अगर अच्छी नहीं बनती है देन यू कैन चेंज द प्लान. इट वोंट से दैट इज यू हैव टू डिस्कार्ड, यू हैव टू फाइंड आउट वेयर द थिंग्स आर गोइंग रॉन्ग. दैट इज वॉट वी कॉल एज अ डिबगिंग, दैट इज वॉट वी कॉल एज अ टेस्टिंग. सो वेन यू लर्न द सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग प्रोसेस फर्स्ट चैप्टर फर्स्ट यूनिट वी एक्चुअली लर्न द बेसिस. आई एम नॉट सेइंग ऑफ द टेक्नोलॉजी इटसेल्फ, we actually learn the basis in agile process of our living. So there are total 12 agile principle that we learn in our thing, and if we follow that agile principle really in our life, even the 70% of the agile principle we follow, I can guarantee you that it's whatever work that you take in your hire, you will find excellence in that. For example, just consider me, I'm giving my own example. Once upon a time when I used to be very young and energetic teenager, almost all of my teacher declared at that time, this guy is the dumbest guy in the classroom, not going to pass 10th standard. And I really say that my teachers evaluated me correctly at that time based on my behavior at that time. But as soon as they said I am a dumbest guy, somewhere my ego got hurt. You see, on what basis they can say that I am a dumbest guy? And then I created my own timetable of study and I started studying. And the result is they fail, I pass. So this is a simple thing. They fail means, but actually they pass. आपका कोई टीचर अगर आपको बोल देता है मेरे जैसा भी होगा कोई भी यार तू जिंदगी में कुछ नहीं कर पाएगा, लाइक दैट, देन इफ यू प्लान द अजाइल प्रोसेस मॉडल, गो बाय दैट 12 प्रिंसिपल, लाइव बाय दैट 12 प्रिंसिपल. 100% तो कोई लाइव नहीं कर सकता, बट लेट्स से सपोज 70%, 51% एंड लाइक वाइज, देन इवन मतलब मेरे जैसा, आई एम नॉट नेवर स्कोर्ड
आई वॉज नॉट द पार्ट ऑफ मेरिटियस स्टूडेंट्स, आई वॉज नॉट द पार्ट ऑफ डम्बे स्टूडेंट। मैं अपना हैप्पी गो लकी एवरेज स्टूडेंट होता है ना, जो स्टडी करता है, परसेंटेज लेता है, जस्ट लाइक दैट। बट आई नेवर कंप्लेन टू माई टीचर दैट इज आपने मुझे 50% ही क्यों दिया, आपने मुझे 60% ही क्यों दिया। वॉट आई डिसाइडेड दैट इज ओके, टीचर हैव गिवन 50% मीन्स देयर मस्ट हैव टू बी समथिंग विच रिक्वायर टू बी एडेड इन टू दैट व्हाट यू कैन से आंसर्स और इन टू माई प्रैक्टिकल्स एंड आई वर्क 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 आउट एंड द रिजल्ट वॉज आई पास 10th, आई पास 12th, आई पास इंजीनियरिंग, आई पास पोस्ट ग्रेजुएशन, आई पास माई MBA, I am MBA in Human Resource and Management. Okay, and I completed my and everything I passed with first class. I have never touched that meritorious or genius level. But वो बोलते हैं ना, कछुआ जो होता है वो कितना भी धीमा चले, अगर वो चलता रहे तो वो बहुत आगे निकल जाता है. Just like that, and that is what we call as agile principle. Stick to the plan. So I stick with that plan. I'm really stick with the plan. मैं बहुत होशियार नहीं हूँ, आप भी बहुत होशियार नहीं हो, हम सब लोग मेहनती है. यस, सो इफ द मोमेंट यू स्टार्ट थिंकिंग यूर सेल्फ एज अ इंटेलिजेंट पर्सन, द मोम दैट इज द मोमेंट यू एक्चुअली वॉट यू कैन से गोज इन टू द फर्स्ट थिंग एंड दैट इज वॉट यू कॉल एज अ मिथ, मिसकनसेप्शन. नो पर्सन ऑन धिस अर्थ वॉज बॉर्न इंटेलिजेंट. ओके, नो पर्सन. अभी आपको मैं एक पर्सन का नाम बताता हूँ, एंड दिस पर्सन एवरीबडी नोज इज नोन एज बाय नेम अल्बर्ट आइंस्टाइन. बाय एजुकेशन डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, वो 3 या 4 बार डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में फेल हो गया था. उनके पिताजी भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियर थे, उन्होंने बोला था कि मेरा बच्चा जो है ये अल्बर्ट आइंस्टाइन, ही हैव नो ब्रेन एट ऑल, मतलब ये बुद्धू किस्म का एक लड़का है, कैसे तो भी इंजीनियरिंग किया थर्ड क्लास समथिंग लाइक दैट. देन पिताजी के हिसाब से, मतलब उनके फादर की जो पहचान थी उसके हिसाब से, आफ्टर हैविंग द डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग ही बिकम अ क्लार्क इन अ पेटेंट ऑफिस. ओके, पेटेंट ऑफिस में क्लार्क बना, उसने ये किए वो किए, एंड वॉट इज द रीजन, ही इज कंसिडर्ड द मोस्ट इंटेलिजेंट पर्सन इन द वर्ल्ड. ओके, बट इन हीज ओन वर्ड्स ही सिंपली सेड दैट आफ्टर गेटिंग द जॉब ऑफ दैट पेटेंट ऑफिस, उस इन हीज प्राइवेट लाइफ, पर्सनल लाइफ, आप उनकी बायोग्राफी अगर पढ़ लेते हो तो पता चल जाएगा. उनकी जो फर्स्ट वाइफ थी, शी समे स्कोल्डेड हिम फॉर समथिंग, and then he started thinking, working, working, thinking, thinking, working. He stick to that plan, and miracle happened. Okay, so silly si baat hai, that is the myth. Myth is something when we overestimate ourselves or when we underestimate ourselves, that is myth. So on the fact basis, if we go on working on a particular thing and we try to find out mistakes in our study, in our behavior, in our what you can say, मतलब अपने खुद के अंदर की जो गलतियाँ है, खामियाँ है, वो जैसे जैसे हम कम करते जाएंगे, myths अपने आप हटते जाएंगे. So you will know that is what is your capacity. Some people go मतलब हम जब खुद के बारे में नहीं जानते, then that is called as a myth. So if you go little bit things that software myths and the principles behind the software myths are quite spiritual, okay, quite spiritual, quite philosophical. This says that is never underestimate yourself, never overestimate yourself, and this is true about never underestimate the others, never overestimate the other. मतलब भाई हाँ, आगे वाला PhD है, मतलब उसको सब कुछ आता है, that is the overestimation. और आगे वाला कुछ पढ़ा लिखा नहीं है, इसका मतलब उसे कुछ नहीं आता है, दैट इज द अंडर एस्टिमेशन. एक्सपीरियंस इज द बेस्ट टीचर. और एक्सपीरियंस कब आता है, जब आप वो खुद करते हो. फॉर एग्जांपल, इवन इफ आई गिवन यू द एंटायर डिटेल्स, प्रिंसिपल्स एंड फिलोसॉफीज ऑफ सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, और आपने आपका प्रोजेक्ट करते हो तो उसमें से कुछ भी इस्तेमाल नहीं किया, यू विल नेवर कम टू नो व्हाट दिस प्रिंसिपल एक्चुअली गोइंग टू गिव यू. ओके, सो दैट इज वॉट यू से इवोल्यूशनरी प्रोसेस मॉडल और खाना खाना, दीज आर द सेम थिंग. इवोल्यूशनरी प्रोसेस मॉडल से दैट इज रिलीज फर्स्ट वर्जन, देन रिलीज सेकंड वर्जन, देन रिलीज थर्ड
third version, then release fourth version and likewise. So you are actually evolving. Okay. तो हम जब खाना खाते हैं तो क्या करते हैं, हम पूरा का पूरा खाना एक साथ नहीं खाते, वी रिलीज फर्स्ट, हम थोड़ा सा पोर्शन पोर्शन में उसको खाते हैं. सो इस दैट इज इंस्टेड ऑफ कंप्लीटिंग योर सिस्टम एट वंस ओनली, गो ऑन कंप्लीटिंग इट इन इंस्टॉलमेंट. सो आप जब इंस्टॉलमेंट्स में उसको कंप्लीट करना शुरू करते हो, देन यू गेट द मोर क्लियर पिक्चर, मोर फैक्ट बेस्ड पिक्चर, एंड you'll automatically get release from all type of myths. You'll automatically get release from all type of non-courageous thing. Means आपके जो planning होता है, छोटे models design करने में आपको उतना courage नहीं लगता. Okay, you can stick with the plan. Say suppose if I say that is we are going to conduct this lecture right now for next 6 hours. Automatically you will say 6 hours. Okay, no. 1 hour sufficient. Okay, out of this 1 hour, 45 minutes are more sufficient. So this is a simple thing that you have learned in this agile process models, 12 principles of agility, or what you can say agile process or software engineering process. Actually those principles are actually borrowed from the life of most successful persons on this earth, who after proving their caliber, considered by the world as the most intelligent or genius person on the earth. मतलब तब जब उन्होंने खुद को प्रूव किया, and how they proved, they are not proved themselves in a classroom, they simply absorb the essence of the teaching in a classroom and then applied that essence in their life. मैं आपको बोलता हूँ, कोई भी काम हो, चाहे वो अच्छा हो या गंदा काम हो, ओके, आपका नाम तभी होता है जब आप उस काम को बहुत लगन के साथ करते हो. एंड बहुत लगन के साथ जो काम करता है, दैट इज कॉल्ड एज धीरज, और व्हाट वी कॉल एज करेज. ओके, सो धैर्य, करेज इज द समथिंग व्हेन यू आर एक्चुअली पोरिंग योर सेल्फ इन टू द पर्टिकुलर वर्क. एंड टू क्रिएट द ग्रेट सॉफ्टवेयर, यू रिक्वायर टू डेडिकेट मेनी टाइम्स ईयर्स ऑफ योर लाइफ. ओके, Nowadays it seems to be very easy software development, but proper software development, मतलब आपको कोई ऐसे operating system बनानी है जो Windows और Linux को fight दे सके, this is not a one day work, it is not a two day work, it is the work of years. Okay, जैसे Linus Torvald, when he actually released his operating system in the free open source software kernel, Linux operating system, he got the name, fame and everything. But you know who is the teacher of Linus Torvald? Andrew S. Tenenbaum, computer networking. Okay, Andrew S. Tenenbaum has developed a small system which is called as Minix, or Mini Unix actually. And that Mini Unix code kernel was used by his student, disciple, this Linus Torvald, and he expanded it to such an extent that it become Linus Unix. That's why it's called as a Linux. Okay, तो और वो उसने फ्री ओपन सोर्स कर दिया, तो दुनिया भर के सभी लोगों ने उसमें थोड़ा थोड़ा ऐड किया, एंड इज बिकम एक्चुअली, सो ही इज नॉट द सिंगल वॉट यू कैन से डेवलपर. सो इट इज अ टीम वर्क. ओके, इट इज अ एंटायर टीम वर्क. हम लोग साथ में काम करते हैं तभी हम कुछ बन पाते हैं. सो फर्स्ट थिंग इज दैट नो वन इज इंटेलिजेंट, एंड फर्स्ट अनदर थिंग इज नो वन इज द डम. ओके, the only thing is that when you fail to stick with your plan, आप बहुत होशियार हो सब, मगर आप अगर स्टडी करना भूल गए, यू कैंट स्कोर. आप होशियार नहीं हो, मगर आप रोज थोड़ा थोड़ा स्टडी कर रहे हो, तो यू कैन मेमोराइज द थिंग्स एंड देन यू कैन राइट दैट इन द एग्जाम, तो आप स्कोर कर लोगे. द सिंपल थिंग इज दैट इट इज द डेली वर्क एंड डूइंग समथिंग ऑन रूटीन. आप नेचर को अगर ऑब्जर्व करते हो, मेनी थिंग्स आर वेरी रूटीन, टेस्टलेस बोल सकते हो, बोरिंग बोल सकते हो, और वो करते रहना, दैट इज अ डेयरिंग, दैट इज करेज. मतलब अगर आप समझते हो कि सूरज और सन, डेली मॉर्निंग सन इज राइजिंग ऑन ऑलवेज ऑन ईस्ट, उसको को नहीं लगता होगा कभी कभी, अगर आप सन को इमोशंस के हिसाब से कि क्या यार रोज वो पूरब में ही उगना है, चलो आज दक्षिण से उग लेते या पश्चिम से उग लेते, नहीं आज के दिन छुट्टी ले लेता हूँ, लाइक दैट, नो, नेवर. रूटीन होते हैं, आप
खुद के बारे में ही देख लो, हम वही सांस वो सांस लेते हैं ना, छोड़ते हैं, सो वी आर डूइंग दैट सबकॉन्शियसली, ओके, सो सिंपल थिंग, आवर बॉडी इज डूइंग मेनी फंक्शन सबकॉन्शियसली, हार्ट इज बीटिंग, अगर कल अगर अपने हार्ट ने बोल दिया क्या यार रोज वो मिनट को 72 बार पंप करने का, लेट्स मे मेक इट 72 की जगह आज मैं ज़्यादा टारगेट करूँगा, सो दैट इज वॉट वी कॉल से, और कम टारगेट करूंगा, आज मैं रेस्ट ले लेता हूँ, लाइक दैट. सो इफ यू गो विथ दिस यू विल फाइंड ऑल ऑर्गन्स इन योर बॉडी आर डूइंग देयर वर्क करेक्टली, यू आर हेल्दी. वन ऑर्गन इन योर बॉडी इज नॉट डूइंग इट्स वर्क करेक्टली, यू आर अनहेल्दी, एंड दैट्स आवर बॉडी इज कॉल्ड एज, दैट्स हाउ द नेम कम्स, ऑर्गेनाइजेशन. ओके, सो ऑल ऑर्गन्स मीन्स एवरी मेंबर ऑफ द टीम, दे आर वर्किंग टूगेदर. फॉर एग्जाम्पल अ क्लास इज, इफ यू कंसिडर अ बॉडी, देन अ टीचर एंड स्टूडेंट्स आर द ऑर्गन्स ऑफ द क्लास. वन ऑर्गन नॉट वर्किंग करेक्टली कैन कॉज द एंटायर ऑर्गेनाइजेशन टू फेल. यस, इन सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री, इन मैकेनिकल इंडस्ट्री, इन होम, एवरीथिंग इज नथिंग बट द ऑर्गेनाइजेशन. अपना घर भी ऑर्गेनाइजेशन होता है. यस, आवर फादर, मदर एंड वी ऑल आर द ऑर्गन ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन विच इज कॉल्ड एज अ होम. कोई एक भी अगर गलत तरीके से बिहेव करता है, वॉट विल हैपन, द होम फेल्स, इन द सेम वे इंडस्ट्री फेल्स, इन द सेम वे नेशन फेल्स, इन द सेम वे वर्ल्ड फेल्स, एवरीथिंग फेल्स इफ वन थिंग गो अवेरी, इफ वन पर्सन गो रॉन्ग, एंड दैट्स वाई सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग प्रोसेस और आफ्टर इवन योर लाइफ इज ऑल द इज द अजाइल प्रोसेस. Then that is what we learn in agile process principles. So we actually not learn the subject, we are learning here something which are the basic principles of success in our life. And that is what we learn in the agile process principles. That is what we learn in the first unit. Then second unit of the planning. This is what I am thinking. We are not talking technical right now. Because the first part of the thing, software engineering, if you go with the software things, you can say, if you have a software, मतलब अभी आपको मैंने एक असाइनमेंट दे दी जो TAE 2 के साथ हुआ अपने, मेनी ऑफ यू, ओनली फ्यू पीपल स्टिक विथ द TAE 2 प्लानिंग, और उन्होंने क्या किया कि TAE 2 का वीडियो रिकॉर्डिंग करके मुझे भेज दिया, वक्त में भेज दिया, यस, विद इन टाइम. बट कितने लोगों ने भेजा, हार्डली 37 पीपल्स आर देयर जिन्होंने वीडियो भेजा, और जिन्होंने सिर्फ पावर पॉइंट भेजा, ऐसे कुछ बाकी के लोग हैं, उन्होंने रिकॉर्डिंग ही नहीं की. व्हाई? बिकॉज दे नॉट दे वोंट गॉट द करेज टू स्टिक विद द प्लान. अब कुछ लोगों ने तो भेजा, जो TAE 2 भेजा, दैट वॉज TAE 2 आई गिवन टू द लास्ट बैच, ओके, सो दे एक्चुअली आंसर्ड मी ऑन दैट, उन्होंने उसकी डेट भी रीड नहीं की. दैट इज वॉट इट से, वी आर नॉट पंक्चुअल विद द थिंग्स, दैट रिक्वायर द करेज. दैट इज द फर्स्ट प्रिंसिपल सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के हिसाब से अगर हम जाते हैं तो सिंपल थिंग इज दैट इज, देन देर आर सर्टेन वॉट यू कॉल एज स्पेशलाइज प्रोसेस मॉडल. फॉर एग्जाम्पल इफ यू गो विथ आवर CAE 1, CAE 2, CAE 3, CAE 4 सिस्टम, दिस इज अ स्पेशलाइज प्रोसेस. मतलब से सपोज यू फेल टू कवर्ड अप इन CAE 1, CAE 2, CAE 3, यू कैन कवर दोज थिंग्स इन अ CAE 4. सो इट्स अ स्पेशलाइज सिस्टम. वी वॉन्ट द स्टूडेंट्स टू, वॉट यू कैन से, स्कोर मैक्सिमम, एंड दैट इज वॉट स्पेशलाइज प्रोसेस मॉडल इन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग. सो वी लर्न द सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग इन इंट्रोडक्शन, वी लर्न इज CPC मॉडल, दैट इज कम्युनिकेशन प्लानिंग एंड देन डिजाइन एंड लाइकवाइज. देन वी ऑल्सो लर्न द मीथ्स मीन द मिसकनसेप्शन, हाउ दैट हैपन, वाटरफॉल मॉडल, इंक्रीमेंट्स मॉडल एंड लाइक. ओके, देन सॉफ्टवेयर प्लानिंग एंड रिक्वायरमेंट इंजीनियरिंग, दिस इज द सेकेंड यूनिट दैट वी कवर्ड इन द 8 आवर्स. सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग प्रैक्टिस एंड ओवर यू दैट यू हैव सीन, कम्युनिकेशन प्रैक्टिसेस दैट यू हैव सीन, देन प्लानिंग प्रैक्टिसेस सीन, कंस्ट्रक्शन प्रैक्टिसेस वी सीन, देन वी सीन दिस डिप्लॉयमेंट सिस्टम, देन सिस्टम इंजीनियरिंग हायरार्की, इज बिजनेस इंजीनियरिंग, वॉट इज प्रोडक्ट इंजीनियरिंग, देन वॉट इज द सिस्टम मॉडलिंग दैट यू हैव सीन. सिस्टम मॉडलिंग मीन्स डिजाइनिंग द सिस्टम, मॉडलिंग सिस्टम, फ्लो चार्ट, डाटा फ्लो डायग्राम, कंट्रोल फ्लो डायग्राम,
use case diagrams and likewise. And then we go on capturing the requirements of the software engineering. Now, requirements engineering is not the software. Requirements are there for every product. Just take the simple example of our life. I want to take the admission to the new course. So what we try to gather all the information about the new course. And that is what we call say requirements engineering. Mujhe, let's say not me, let's say after completion of your degree, you got a good job. What will be your next requirement? Now let's settle in a life, have a husband or wife. Yes. So what you are going to do? You will go on doing the same thing. You communicate with the person, you plan for the things, you construct dreams in your planning and line. You go on deployment for actual marriage. So elicitation, specification, validation, negotiation, these are all the part of our life. Hum sabji bazaar mein bhi jaate hain na, to wahan par kya karte hain? Sabse pehle we go on elicitation. Bazaar mein sab sari sabziyan dekhte hain, usme se achhi kaun si hai. ओके अच्छी सब्जी जो है वहाँ पर जाते हैं, देन वी आस्क फॉर द प्राइस एंड लाइक वाइज स्पेसिफिकेशंस. ओके फिर वैलिड करते हैं उसको, ओके लेनी है, देन वी गॉन निगोशिएशन. वो बोलता है 10 रुपये पाव, हम बोलते हैं 5 रुपये पाव, लाइक दैट. ओके वी गो ऑन निगोशिएशन. वंस द निगोशिएशन इज डन, वॉट वी आर डूइंग, वी बाय दैट पर्टिकुलर थिंग. द सेम थिंग हैपन इन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग और इन सॉफ्टवेयर. सॉफ्टवेयर I am saying that it's something as a product is always equal at a product level. मतलब आप pencil बना रहे हो या rocket बना रहे हो, if it is a product, if you want to sell it in the market, okay, the marketing skills required to sell a pencil and marketing skill required to sell a rocket are same. Only you require to mend them according to the product. मतलब pencil को बेचते वक्त आपको आपके marketing skill उस तरह से ही यूज करने और रॉकेट को बेचते वक्त उस तरह से यूज करने, बट द मार्केटिंग स्किल्स आर सेम. एंड व्हाट इज दैट मार्केटिंग स्किल? यू हैव टू कन्विंस योर कस्टमर, एंड कस्टमर इज नॉट द प्रोडक्ट, इट्स अ ह्यूमन बीइंग. देयर यू रिक्वायर टू गो विद द थिंग्स. सो आप कुछ भी करते हो तो आपको वो चीज़ें करनी है. सो यू हैव टू गो व्हाट? एलिसिटेशन, स्पेसिफिकेशन, वैलिडेशन, निगोशिएशन. ओके आप ये कर रहे हो, आप कुछ भी कर रहे हो तो आप ये कर रहे हो. मतलब फॉर एग्जाम्पल आई एम गोइंग टू गिव यू द एग्जाम्पल ऑफ रेक्रॉक, वड़ा पाव वाले का एग्जाम्पल दे रहा हूँ. रेक्रॉक इज द अमेरिकन वड़ा पाव वाला, वो बर्गर बेचता है मैकडोनाल्ड, दैट इज द नेम ऑफ हिज कंपनी. 184 देशों में है अभी वो रेक्रॉक. टिल हिज 52 ईयर्स ऑफ एज डन नथिंग. वो एक मिक्सर मैकेनिक था, घर में जो मोटर और छोटे मोटे मिक्सर्स आते हैं ना किचन्स वेयर, उसका मैकेनिक करके काम करता था. ही एक्चुअली गॉट रिटायर्ड फ्रॉम द हिज कंपनी, और उसके पास अभी करने के लिए कुछ बचा नहीं था, इनकम बंद हो गया था क्योंकि जॉब चली गई थी. तो क्या करे, तो वो दो जो मतलब रेक्रॉक और उसकी वाइफ एट द एज ऑफ 58 समथिंग दे डिसाइड, मतलब उसकी रिटायरमेंट के बाद, कि भाई बुढ़ापे में अब आमदनी नहीं आएगी तो खाएंगे क्या. So they decided to start what they know best, cooking. Yes, तो उन्होंने फूड पे डिसाइड कर लिया. एंड ही क्रिएटेड दिस थिंग. रे क्रॉक ने क्या किया कि उसने एलिसिटेशन किया, उसने वो प्रोडक्ट बेचना शुरू कर दिया. क्या? वड़ा पाव, अमेरिकन में उसको बर्गर बोलते. ओके सो दे स्टार्टेड सेलिंग दिस वड़ा पाव. एंड उसने सिर्फ एक काम किया, एलिसिटेशन किया. जो भी कस्टमर खाता था उसको पूछता था कि भाई कैसा है, तो वो नोट करके रखता था डॉक्यूमेंटेशन, कि आज मैंने इस तरह से बनाया, सब कस्टमर्स ने अच्छा कहा. आज मैंने इस तरह से बनाया, ओनली कुछ कस्टमर्स ने अच्छा कहा. तो इस तरह से बनाने के बाद सब कस्टमर्स अच्छा कहते हैं. देन ही वैलिडेटेड दैट प्रोसेस. स्पेसिफिकेशंस आ गए उसके पास, उसने वैलिडेशन किया, फिर उसने निगोशिएशन किया. ही मास्टर्ड द प्रोसेस ऑफ क्रिएटिंग दैट बर्गर और वड़ा पाव. और उसने उसके बाद क्या किया, उसका लाइसेंस ले लिया. वहाँ पर पेटेंट प्रोसेस होती है ना, कॉपीराइट एंड पेटेंट्स, व्हाट वी कॉल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स एंड समथिंग, वो ले लिया और उसकी फ्रेंचाइजी देनी शुरू कर दी, कि भाई मेरे इस प्रोसेस से बनाओगे तो ज़्यादा कस्टमर्स आएंगे, ज़्यादा कस्टमर्स खाएंगे तो आपका मुनाफा बढ़ेगा. मगर मैं मेरी प्रोसेस आपको तभी दूंगा जब आप मुझे आपके मुनाफे में से
4% दोगे, ओनली 4%। एट द एज ऑफ 84 रे क्रॉक डाइड, वो 58 से लेके 84 तक वो जिंदा रहा। अगर उसने कुछ काम नहीं किया होता तो उसको खाने को भी नहीं मिलता, बट वो अंडर अर्थ है अभी, ठीक है, ही इज डेड, बट स्टिल ही इज गेटिंग द रॉयल्टी इनकम ऑफ दिस 4% फ्रॉम 184 कंट्रीज फ्रॉम द मैकडोनाल्ड। एंड एज पर द इंडियन रुपीज दैट 4% गोज अराउंड सम 400 to 500 crore पर, सॉरी 4 crore to 5 crore पर डे फ्रॉम पर कंट्री समथिंग। आप उसको एक कर दो इंडियन रुपीस में, उतनी रॉयल्टी उसको मरने के बाद अब भी मिल रही है। व्हाई? बिकॉज ही सिंपली फॉलोड करेजियसली यूजिंग एजाइल प्रोसेस मॉडल, रिक्वायरमेंट्स इंजीनियरिंग, एलिसिटेशन, स्पेसिफिकेशन, वैलिडेशन, निगोशिएशन। ओके, देन कम्स इन दिस क्वालिटी फंक्शन डिप्लॉयमेंट और प्रायोरिटाइजिंग द रिक्वायरमेंट्स यूजिंग कानो डायग्राम। हम कहीं पर भी जाते हैं तो कुछ चीज़ें मिलनी ही है, ये तय होता है, दैट्स कॉल्ड द बेसिक ऑफ द प्रोडक्ट। देन देर आर सम चीज़ें विच आर कॉल्ड एज द एड ऑन ऑन द प्रोडक्ट, एंड सम चीज़ें होती है जिसको हम बोल सकते हैं वाव फीचर्स। जैसे बारामती जहाँ से मैं हूँ, वहाँ के एक एक दुकान है, शूज़ की दुकान है, वहाँ आप जाओ शूज़ लेने के लिए, सो दे यू विल गेट ऑल द क्वालिटी शूज़ एंड एवरी थिंग, ट्रीटमेंट अच्छी है। मगर आप वहाँ पर 10 रुपये का शूज़ लो या 10,000 रुपये का शूज़ लो, ओके, दैट शॉप इज हैव दिस वन कैन से ट्रेडिशन कैन से नाउ डे, ओके, वो आपको डिस्काउंट नहीं देते मगर वन गिफ्ट देते हैं। दैट गिफ्ट इज समथिंग दैट यू रियली गेट डिलाइटेड। मतलब मैंने जब फर्स्ट टाइम वहाँ से शूज़ लिया था तो उन्होंने मुझे एक पेन दिया था, 25 रुपीज़ का पेन। उसने मुझे डिस्काउंट नहीं दिया शूज़ पे, बोले सर देर इज़ नो डिस्काउंट ऑन शूज़। और मैंने शूज़ भी बहुत महंगा वाला नहीं लिया था, आई हैव बॉट सम डेली यूज़ के लिए, वो लोफर के जैसा शूज़ होता है ना, दैट आई यूज़, सो यू गिवन मी 25 रुपीज़ पेन ऑन दैट, सो ऑब्वियसली दैट इज़ समथिंग आई रिमेंबर। सो डिस्काउंट ना मिलने के बाद दैट इज़ कॉल्ड एज एडिंग समथिंग एक्स्ट्रा इन टू योर प्रोडक्ट सेल के लिए। सो वेन यू गो सॉफ्टवेयर प्लानिंग रिक्वायरमेंट्स इंजीनियरिंग, कानो डायग्राम्स इज the way of management where you are actually adding extra into your selling tactics. So आप उनको value added services देते हो। मतलब अगर से suppose if you are a mechanic, आपके पास कोई आता है और बोलता है कि भाई मेरी गाड़ी थोड़ी ख़राब है और इसका carburetor साफ कर देना है, ये कर देना है, आप बोलते हैं ठीक है सर, कार्बोरेटर ये साफ करने के लिए इतने इतने हो गए, एलिसिटेशन हो गया आपका, स्पेसिफिकेशन हो गया, वैलिडेशन निगोशिएशन हो गया, बट नाउ कम्स द एक्चुअल एग्जीक्यूशन। आपने क्या किया, आप कार्बोरेटर साफ करके दिए, ये कर दिए, और ये सब करते हो आपको आपके ख्याल में आ गया कि भाई इसके गाड़ी की जो सीट है यहाँ से फटी हुई है, तो आपने क्या कर दिया, उसके अंदर थोड़ा सा स्पेयर स्पॉन्ज जो होता है और कॉटन वेस्ट होता है पड़ा हुआ आपके मैकेनिक से गैरेज में, वो ठूस दिया और उसको सी दिया, एंड देन यू अप्लाइड अ टेप ऑन दैट, अ ब्लैक टेप, तो कस्टमर आ गया, कस्टमर को आपने दिखा दिया और कस्टमर को आपने बता दिया कि आपका कार्बोरेटर वगैरह साफ कर दिया, आपकी सीट यहाँ पर फटी हुई थी गाड़ी की, वो भी हमने ठीक कर दी। दैट इज़ वॉट यू कॉल एज वैल्यू एडेड सर्विस। मतलब आपको मैं कोई आ गया आपके पास, समवन इज कम टू यू एंड गिवन यू द ऑर्डर ऑफ अ सॉफ्टवेयर, ओके, एंड ही से दैट इज यू वांट अ वेबसाइट फॉर अ पर्टिकुलर थिंग्स, आपने उनका बिजनेस चेक कर दिया और देन यू सेड ओके सर हमने आपकी पूरी वेबसाइट बना दी है, दिस इज लाइक दैट, दिस इज लाइक दैट, बट हियर वी एडेड एन एक्स्ट्रा फॉर्म, ओके, वेयर यूजर कैन पुट सम से रिव्यू और से, और हमने आपके वेबसाइट में पोलिंग भी ऐड कर दी है। मतलब जो भी यूज़र वहाँ पर आएगा और आपकी सर्विस यूज करेगा, हम उसको पूछेंगे कि आपको आपकी सर्विस अच्छी लगी या नहीं है, तो आपको पता भी चल जाएगा, यस नो एंड लाइक वाइज समथिंग, एंड यू विल गेट द कस्टमर बेस ऑल्सो। तो मैं अगली टाइप, आपके पास अगर कोई न्यू प्रोडक्ट आता है तो वो न्यू प्रोडक्ट आते ही जैसे ही आप वेबसाइट पे अपलोड करोगे, तो जो जो कस्टमर्स ने पोलिंग किया है या लॉग इन किया है आपके वेबसाइट में, उन सब को न्यू प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन चली जाएगी ऑटोमेटिकली यूजिंग मशीन लर्निंग एंड समथिंग लाइक दैट। सो दैट इज़ वॉट यू कॉल एज एन एडिंग एक्स्ट्रा इन टू योर प्रोडक्ट, एंड दैट इज द कानो डायग्राम। दिस इज अ सिंपल बिजनेस प्रोसेस। सो वेद एवर वी डू समथिंग, वॉट एवर वी डू समथिंग, गिविंग एन एक्स्ट्रा, ओके, इज ऑलवेज, मतलब हम स्टडी भी करते हैं, कुछ करते हैं,
So instead of competing with someone else, if you compete with ourselves, okay, जब तक आदमी खुद से हार नहीं जाता, तब तक वो we can't call that person as that is his loss, या वो हार चुका है करके. So simple thing is that is you go on eliciting things, you go on specifying thing, you go on validating thing, you go on negotiating thing, everything is there. Go on doing the Kano diagram, okay? Add extra, मतलब आप अभी बाजार में गए हो, वहां पर कोई आदमी बैठा हुआ है, आपको पता है कि वो 10 रुपए जो चीज में बेचने के लिए आया, उसके लिए उसने बहुत मेहनत की है, यस, बट आपने उसे ले लिया, अपनी निगोशिएशन करके आपने उसे कुछ तो भी ले लिया. जस्ट एड एन एक्स्ट्रा, रिकोगनाइज हिम एज अ ह्यूमन बींग. हम क्या करते हैं, आपको पैसे नहीं देने, हम क्या करते हैं, वी वोंट रिकोगनाइज द पर्सन एज अ ह्यूमन बींग. तो हम क्या करते हैं, उससे सब्जी ले लेते हैं, ना उसका चेहरा याद रखते हैं, ना कुछ ना कुछ, और चले जाते हैं. नेक्स्ट टाइम यू गो देयर, गो टू द सेम शॉप और उसको बोलो, अरे भाई कल तो आपने मुझे ये लिया था, कैसे हो, हाँ उस दिन तो अच्छे लग रहे थे. दैट इज ए टाइप ऑफ कम्युनिटी, व्हाट कैन से, कम्युनिकेशन टाइप ऑफ रिलेशन, एक्वेंटेंस हैपन्स, एंड देन वो भी आपको थोड़ा सा सब्जी ज़्यादा दे देगा. यस, इट्स द सेम थिंग इन बिजनेस थिंग्स गोज. आप कहीं पर जाते हो, कुछ करते हो, इफ यू डू द थिंग्स इन अ करेक्ट वे, एंड इफ यू आस्क, से सपोज आई आस्क यू सिंपली फॉर TAE 2, नाउ आई एम गिविंग यू वन चैलेंज फॉर TAE 3. आप लोगों को ये होता है, आई एम आस्किंग एनी वन ऑफ यू, कैन यू डिजाइन TAE 3 फॉर मी, 20 मार्क्स क्वेश्चंस, मुझे क्वेश्चंस चाहिए. आप जो जो आप हर यू आर इन टोटल 133 स्टूडेंट्स, यहाँ पर 65 स्टूडेंट्स है, जो हाजिर है वो भी, जो नहीं हाजिर है उनको भी बोल दो कि सर ने बोला है कि एटलीस्ट यू हैव टू सेंड मी व्हाट यू कैन से द 30 और एटलीस्ट वन क्वेश्चन फ्रॉम एवरी स्टूडेंट, वन क्वेश्चन फ्रॉम एवरी स्टूडेंट फॉर 1 मार्क, ठीक है ना? आपको ये क्वेश्चन सेंड करना है, एक ही क्वेश्चन नहीं, कोई कॉपी नहीं करेगा. सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के हर इसमें से 1 क्वेश्चन विथ इट्स आंसर आप मुझे सेंड करो. आप मेरे पास 133 क्वेश्चन रहेंगे, मैं वो 133 क्वेश्चन में से 30-20 क्वेश्चन यूज करके आपकी TAE 3 बना दूंगा. दैट इज वॉट वी कॉल एज एन एडिंग एक्स्ट्रा. क्वेश्चंस आपके तरफ से आए हैं, आंसर्स भी आपके तरफ से आए हैं. द ओनली थिंग इज दैट इज ओनली 20 क्वेश्चन विल बी गेट सिलेक्टेड फ्रॉम 133. आप में से कितने लोग भेजेंगे क्वेश्चंस बाय टुडे इटसेल्फ? हाउ टू स्टे ओरिजिनल इज समथिंग सुशील इज समथिंग वेरी डिफिकल्ट नाउ डेज, बट इट्स रिक्वायर करेज. फर्स्ट थिंग दैट यू मस्ट नॉट हैव टू कॉपी, सेकेंड थिंग यू मस्ट नॉट हैव टू पेस्ट. ओके, नाउ इवन इफ यू फाउंड कॉपिंग एंड पेस्टिंग योर सेल्फ, इट इज नॉट समथिंग अ क्राइम. हम सब ह्यूमन बीइंग्स हैं और सारे के सारे ह्यूमन बीइंग्स नकल करके ही सीखते हैं, ठीक है? हम चलना कैसे सीखे, वी एक्चुअली कॉपीड इट फ्रॉम आवर पेरेंट्स. हम कपड़े पहनना कैसे सीखे, वी एक्चुअली कॉपीड इट फ्रॉम आवर पेरेंट्स एंड एनवायरमेंट. सो हम साइकिल चलाना कैसे सीखे, हम कॉपीड इट. सो कॉपिंग एंड पेस्टिंग इज नॉट समथिंग विच इज अ क्राइम, आई वॉन्ट थिंक दैट. द ओनली थिंग दैट आपने जैसे का तैसा कॉपी किया, देन इट इज अ क्राइम. मतलब ठीक है भाई, आगे वाला चल रहा है मगर उसके पैर में जख्म है, इसलिए वो लंगड़ा के चल रहा है. आपने भी चलना सीख लिया मगर आपके पैर में तो कोई जख्म नहीं है, आप भी लंगड़ा के चल रहे हो. दैट कॉपी पेस्टिंग इज समथिंग व्हाट आई कैन कॉल एज अ क्राइम. सो दिमाग लगाओ, आपने कॉपी किया है, आपने विकिपीडिया से कुछ टेक्स्ट कॉपी कर लिया, थोड़ा दिमाग लगाओ, उसमें थोड़ी चेंजेस करो, उसमें कुछ अगर गलत है तो उसको करेक्ट करो. देन इट इज नॉट अ कॉपी पेस्टिंग, इट इज कॉल्ड एज अ लर्निंग. ओके, सो स्टेइंग ओरिजिनल इज सिंपली लाइक दैट. आप बिल गेट को बहुत मानते हो, ही इज द गॉड ऑफ सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग. यस, बिल गेट एक्चुअली कॉपीड द एंटायर ऑपरेटिंग सिस्टम PC-DOS. सोर्स कोड उसने खरीदा था, उसने पूरा सोर्स कोड खुद डेवलप नहीं किया था. ओके, देन ही चेंज द नेम
पीसी डॉस टू एमएस डॉस, माइक्रोसॉफ्ट डिस ऑपरेटिंग सिस्टम। उसके बाद उसने आईबीएम के साथ हाथ मिलाया और उनको बोला कि आपके सारे कंप्यूटर्स के ऑपरेटिंग सिस्टम सिर्फ माइक्रोसॉफ्ट बनाएंगे, मोनोपोली एंड लाइकवाइज। ही एक्चुअली गो विद द बिजनेस स्ट्रैटेजी, इंटेलिजेंट था, देन ही क्रिएटेड द एमएस डॉस। ओके, उसने जो पहले से किया हुआ कोड था उसको कॉपी किया, उसके अंदर बहुत सारे चेंजेस किए, उसको रेडी मटेरियल ऑलरेडी मिल चुका था 80%, सो ही एडेड 20% ऑफ हिज। नाउ विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम बिकम, एमएस डॉस एक्चुअली बिकम द वन थिंग। देन उसने क्या किया कि स्टीव जॉब के साथ एक एमओयू था, उस एमओयू के हिसाब से ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का जो कोड था वो स्टीव जॉब को उसको देना पड़ा, उसने उसको यूज़ किया। एंड ही एक्चुअली यूज अ थर्ड पर्सन आई कैन से पार्टी प्रोग्राम एंड विंडोज 3.1 ग्राफिकल यूजर इंटरफेस विथ वॉज इंट्रोड्यूस। तो वो एम एस डॉस यूज कर रहा था, उसके बाद उसने लोगों को हायर किया, देन इज गोज वे। सो कॉपिंग पेस्टिंग इज द क्राइम इफ यू आर नॉट डूइंग एनी मॉडिफिकेशन इन द कॉपीड वॉट यू कैन से आंसर और कॉपीड सोल्यूशन। इफ यू आर नॉट डूइंग एनी मॉडिफिकेशन, इफ यू आर डूइंग सम मॉडिफिकेशन, इट इज नॉट कॉल्ड एज अ कॉपी, इट इज कॉल्ड एज इंस्पायर्ड बाय, दैट इज वॉट वी कॉल इंस्पायर्ड बाय स्टोरी। आप कॉपी पेस्ट कर सकते हो, आप कॉपी पेस्ट करना कोई जुर्म नहीं है, जुर्म नहीं है, इट इज नॉट समथिंग यू कैन से एज अ क्राइम। बट इफ यू फेल टू मॉडिफाई, इफ यू फेल टू एनहांस वॉट एवर यू कॉपीड, देन इट इज अ क्राइम। ओके, तब वो ये होता है। सो कानो डायग्राम क्या कहती है, कानो डायग्राम और प्रायोरिटाइजिंग रिक्वायरमेंट्स इज दैट इज व्हाट आर द रिक्वायरमेंट्स आर देयर, वो तो बेसिक ही रहेगी, यू सिंपली हैव टू मॉडिफाई इट। मतलब आपका अगर कोई भी कोड है, किसी का आपने ले लिया, इफ यू गो ऑन गिग्स, ओके, एंड यू गॉट द कोड देयर फॉर अ पर्टिकुलर प्रॉब्लम, डोंट यूज दैट कोड एज इट इज। आपका जो प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम के हिसाब से उसको मेंट कर दीजिए, यू आर अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर, दैट्स हाउ इंडस्ट्री इज वर्किंग राइट नाउ। Okay, so industry is not expecting a genius from the colleges. What industry expects, a genuine person. A genuine person is the person who never ever forget to give credits to the originators. वो बोलता है, बताता है कि भाई मैंने ये यहाँ से यूज किया हुआ है, this is I am using. मैं जब भी कुछ डायग्राम्स मेरे प्रेजेंटेशन में यूज करता हूँ, I told Confirmly and loudly, these diagrams I use from this particular person's book. These diagrams I am using from this. You have to search for the materials on these particular books, in these particular references. And that is what we call as not copying. मतलब आप जब बोलोगे ना कि ये मैंने किया है, ठीक है, मगर ये करते वक्त ये जो पार्ट है मैंने इस पर्सन से या इस रिसोर्स से लिया है, then it is not a copy paste. You got? While writing the answers in academics, we all require to copy and paste. मतलब हम जब presentation तैयार करते हैं, what is it? We copied it from some book and pasted in a presentation. The only thing we have done some modification in it. That's why we can say that this is my presentation. Else or otherwise not. मैंने अगर राजर प्रेसमन की पूरी book जैसी की वैसी लिख दी, so it is not a presentation. So we all are copying and pasting. हम सब नकल करके ही सीखते हैं, बट नकल करते वक्त अगर हम अकल का इस्तेमाल नहीं करते हैं, देन इट इज़ अ कॉपी पेस्टिंग, एल्स और अदरवाइज इट इज ओरिजिनलिटी। बट दैट इज हाउ एवरीथिंग इज गोइंग। तो आप अपना खुद का लॉजिक उसके अंदर डालो, इट इज़ ओके। सो व्हाट आई एम एक्सपेक्टिंग नाउ यू पीपल, यू क्रिएट योर ओन क्वेश्चन बैंक। आपको अगर मेरे क्वेश्चन से समझ में नहीं आते मेरे क्वेश्चन, सो यू क्रिएट योर ओन क्वेश्चन बैंक्स एंड फॉर एवरी क्वेश्चन गिव मी द आंसर and send that question bank to me, okay? Google Classroom में आप send कर सकते हो या mail कर सकते हो as a attachment. I assure you that I will choose randomly one question from each question banks possibly, और उस पर उसके हिसाब से आपकी TA3 बन जाएगी, और उसके हिसाब से ही मैं आगे भी अगर अगले साल की बैच आती है तो उनके भी questions दे सकता हूँ। So if you are having any other questions regarding these two units, we are going to discuss the basic principles of these two units for the coverage on the things. So two units we are going to discuss in the next lecture, and the last two units in the final lecture, third lecture.
तो हमने फर्स्ट टू इंट्रोडक्शन देखा सॉफ्टवेयर प्लानिंग एंड रिक्वायरमेंट इंजीनियरिंग देखी। कानो डायग्राम इज अ सिंपल डायग्राम विच सेज दैट इज देर आर सर्टन थिंग्स विच आर बेसिक इन एवरी प्रोडक्ट, देर आर सर्टन थिंग्स विच आर कॉल एज एड ऑन फीचर्स इन एवरी प्रोडक्ट, देर आर सर्टन थिंग्स विच आर कॉल एज वाव फीचर्स आर वैल्यू एडेड सर्विसेज इन एवरी प्रोडक्ट। आप अगर किसी कार के शोरूम में जाते हो तो वहाँ पर कार के थ्री मॉडल्स मिलते हैं हमेशा, बेसिक मॉडल, इंटरमीडिएट मॉडल और व्हाट यू कैन से टॉप एंड मॉडल जो बोलते हैं उसको बोलते हैं वाव फीचर मॉडल, दैट बेस्ड ऑन द कानो डायग्राम। सो दिस इज अ सिंपल प्रोडक्शन प्रोसेस सॉफ्टवेयर प्लानिंग। हम वहाँ सॉफ्टवेयर को हटा के प्रोडक्ट बोल दो, देन इज द प्रोडक्ट प्लानिंग। सो एवरी प्रोडक्ट हैव द रिक्वायरमेंट, सो इट्स अ रिक्वायरमेंट इंजीनियरिंग। सो प्रोडक्शन इंजीनियरिंग अगर आप पढ़ते हो मैकेनिकल इंजीनियरिंग या सिविल इंजीनियरिंग का, यू विल गेट द सेम डिटेल्स देयर इन इंजीनियरिंग। सो दिस इज एक्चुअली द बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ आवर लाइफ, एलिसिटेशन, स्पेसिफिकेशन, वैलिडेशन, निगोशिएशन, एडिंग समथिंग एक्स्ट्रा इन टू इट। मतलब आप कुछ भी बनाते हो, खाना खाना भी बनाते हो, ठीक है ना, आप किसी रेस्टोरेंट में जाइए, वहाँ पर आप राइस प्लेट मांग बुलाओ, वो राइस प्लेट के साथ आपको अगर कुछ एक्स्ट्रा दे देता है, सर यू आर आवर फर्स्ट कस्टमर टुडे, सो इन विद दिस राइस प्लेट वी आर गिविंग यू द आइसक्रीम फ्री, लाइक दैट, दैट इज अ कानो डायग्राम, गिविंग समथिंग एक्स्ट्रा। सो आप जो भी सॉफ्टवेयर बनाते हो उस सॉफ्टवेयर में कस्टमर ने आपको दो फीचर्स मांगे हैं, आप उसको दो फीचर्स के हिसाब से सॉफ्टवेयर बना के दे दिए, दैट इज नॉट द सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग। इंस्टेड यू क्रिएटेड वन एक्स्ट्रा फीचर एंड यू सेड, सर बिकॉज यू ऑर्डर गिवन दिस ऑर्डर टू अस, वी क्रिएटेड दिस सॉफ्टवेयर एज पर योर रिक्वायरमेंट्स, वी एडेड दिस एक्स्ट्रा फीचर, वी एडेड दिस एक्स्ट्रा फीचर, एंड दैट इज वॉट वी कॉल एज अ कानो डायग्राम, और वॉट दैट इज वॉट वी कॉल एज द प्रायोरिटीज इन द रिक्वायरमेंट्स। थोड़ा ज़्यादा देने का, जो कस्टमर ने मांगा उससे थोड़ा ज़्यादा, ओके। सो वॉट एक्चुअली दिस मेक्स कस्टमर बिकम्स लॉयल कस्टमर्स टू यू। मतलब जैसे विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के हम इतने मुरीद, मतलब इतने ज़्यादा फॉलोअर्स, इतने ज़्यादा पीपल, वाई पीपल स्टार्टेड बाइंग विंडोज और वाई स्टार्टेड यूजिंग विंडोज, क्योंकि बिल गेट हैव गिवन जस्ट नॉट द विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम, हैव गिवन ब्राउजर फ्री, नोट पैड फ्री, मेनी सिस्टम्स हैव गिवन फर्स्ट एज अ फ्री गिफ्ट विद द ऑपरेटिंग सिस्टम, एंड दैट्स वाई पीपल ऑटोमेटिकली शिफ्टेड टू द विंडोज। फ्री ओपन सॉफ्टवेयर एक्चुअली स्टार्टेड इन, राइट नाउ वी हैविंग द GITM हब एंड अदर थिंग्स फ्रॉम द माइक्रोसॉफ्ट्स, ओके। अनलाइक, सो इफ यू गो विद द थिंग्स, वेन एवर यू गिव एक्स्ट्रा इन योर सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, इट इज समथिंग वॉट वी कॉल एज द कानो डायग्राम्स, वन गिविंग एक्स्ट्रा, ओके। सो इवन इफ यू प्रैक्टिस दिस इन योर प्रोसेस, इवन इफ यू आर एवरेज स्टूडेंट लाइक मी, मतलब जैसे अगर आप मेरे जैसे भी एवरेज स्टूडेंट हो, तो आई कैन गारंटी यू दैट इफ यू गो बाय द प्रिंसिपल ऑफ एजिलिटी, मुझे ये प्रिंसिपल्स के साथ जाने के बाद ऐसे होता है, ये कंप्यूटर इंजीनियरिंग में आने के बाद पता चला, बट द थिंग इज दैट आई एक्चुअली स्टक विद दिस प्रिंसिपल्स सिंस माई 10th स्टैंडर्ड, और वहाँ से जब मैं ये प्रिंसिपल्स फॉलो किए तो आई बिकम सक्सेसफुल इवन आफ्टर आई एम अ एवरेज स्टूडेंट जस्ट लाइक यू। मैं कोई मेरिटियस स्टूडेंट नहीं था, बट स्टिल मेरे कुछ टीचर्स को तो गारंटी थी कि ये 12th भी पास नहीं हो पाएगा, ओके, बट आई कवर्ड इट अप जस्ट बिकॉज आई स्टक विथ वन थिंग एंड दैट इज अ स्टडी। भाई मैं खूब बहुत होशियार तो हूँ नहीं, तो मुझे पढ़ाई करने के सिवा कोई ऑप्शन ही नहीं था। होशियार स्टूडेंट्स को पढ़ाई करने की जरूरत नहीं होती है, आई एम नॉट द इंटेलिजेंट वन, आई एम वॉट स्टडियस वन, मुझे पढ़ाई करने के सिवा कोई ऑप्शन नहीं है, मैं पढ़ाई करते गया, एंड देन माई टीचर्स गॉट नो ऑप्शन अदर देन गिविंग मी द मार्क्स। लाइफ ऑलवेज गिव टू देम हु वर्क्स इन अ स्मार्ट वे, ओके। तो स्मार्ट वे के मतलब ऐसा होता है कि गलतियाँ करो, सिर्फ उनको दोहराओ मत, एवरी टाइम कॉमिट द न्यू मिस्टेक नॉट द सेम, देन यू आर on a right path. That is what these two chapters, Introduction and Software Planning, Agile Principles say. You go by the 12 principle, you go by the requirements engineering, everything in your life, whatever, if whether it is a software or not, if it is a sellable, मतलब sellable का मतलब ये नहीं होता कि आपको पैसे ही मिलेंगे, something which you can present to someone, if that is sellable.
So if it is sellable, go elicit it, specify it, validate it, negotiate it likewise, and add something extra into it after the negotiation. So you get what call as the appreciation in your life. Again, based on what type of efforts you actually put into that particular thing. So if you have any questions, queries, or anything to discuss with this question, unit number 1 and unit number 3, or if you consider, if you have not covered the both unit in its entirety, then that is a correct thing. I really not covered the both units in entirety because it is impossible for anybody to cover these two units in entirety. People have spent their lifetimes in the requirement engineering itself, and they still found that it is difficult to cover it, because this subject actually manage two sides, technical and the human, and it is very difficult to manage the human side because we all are today's session on YouTube. Okay, I will upload the today's session on YouTube also. Generally, I actually plan not to upload the today's session because it's a very general discussion. Okay, as on your because you asked, I will upload it on the YouTube also. So if you have any questions, queries, you can ask me, or you can, if you won't want to ask on the lecture, you can personally, you know, my mail, aniruddha.rumale, you can send there also. Okay, so thank you for being with me for this general discussion, or what you call say revision of the subject lecture. And thank you very much for your attendance. Now I am stopping the sharing. Okay, and with your permission, I'm ending the today's training session. Okay, thank you very much. Thank you.